So we are again here, and that's after a small, I won't dare to call it a weekend, but a curtailed mini weekend. That's what probably best I can say. So how did you all spend really? Can I have a line or two? Maybe through a message? Weekend mein kya kiya? Sunday, what all did you do, Amit? Good morning messages from Heta, Tarav, Priyank. So how was your Sunday? Arav says ki Sunday kahan, Sunday mein bhi to padhai ho jata hai. Is it written that Sunday has to be a no padhai day? Okay. Hetat says ki boring as always. Priyank says ki humne to deep sleep kiya hai. Okay. Saurav says ki I have solved 15 questions in maths, physics, chemistry as you said. Chalo, good. That's the spirit. So maybe we can all learn from Saurav. Aditi says that covering Saturday's day, Fiji recorded lectures and so on. Yeah, I know. Aajkal lectures or recorded lectures ke beech mein hum log ka zindagi thoda piss gaya hai. Ab kya kare? Okay, Arav says ki main to Iridoc khol ke koshish kar raha tha solve karne ka. Chalo, you have jumped the gun, it seems. Devadatta says ki Sunday mein prithvi bahut tez rotate karti hai. Now that's an interesting comment, because what he is probably trying to poetically indirectly mean is ki Sunday ko zyada jaldi khatam ho jata hai na. Sunday jo hai kuch zyada jaldi khatam ho jata hai, pata hi nahi chalta. Ab ye kab ho sakta hai na, jab agar earth thoda jaldi rotate kar jaye to as if ki Sunday jaldi khatam ho. That's a good poetic way of saying the same thing. Theek hai na. Chalo, anyway, let me also ask a question, and that is, but I will ask specific to some people. Let me ask first to, I will of course ask randomly, Okay. Let me ask to Nikunj. Nikunj, can I have you on microphone also? Yes, Nikunj. Can you respond? Yes, sir. Ah, Nikunj. Achi, batao ki, maine us din do question diye the, ek was clear picture wala. और एक वो वाला जो लॉग वाला एक्सप्रेशन मैंने बताया था, तो वो तुमने होमवर्क करके मेरे व्हाट्सएप पे भेजे थे? नो सर. यस सर. नो सर. नो. अरे क्यों सर? ट्राई तो करते हुए नहीं थे. आवे सर, ट्राई तो करते हुए नहीं थे मेरे से. कौन सा वाला? नहीं हुआ, सिलेंडर वाला, स्फीयर वाला या लॉग वाला? सर सिलेंडर और स्फीयर वाला. सर लॉग वाला भूल गया था, लिखा था वो करना भूल गया. मैं समझ नहीं पाया, थोड़ा दोबारा बताओगे? सर सिलेंडर स्फीयर वाला हुआ नहीं, और लॉग वाला सर वो लिखा तो था लेकिन करना भूल गया वो. अरे चलो, एनीवे थोड़ा सा सीरियस और वो हो जाओ बेटे ऐसे. सर मैंने किया था सर, कैन यू प्लीज टेल द आंसर्स. सेंड किया तुमने? सेंड नहीं किया पर करे हैं. ठीक तो सेंड कर दो ना अभी. ठीक है सर. चलो लेट मी गो टू रूहानी दुआ. Rohani bete, can we have you on air? I mean, like, can you put on your microphone? Yes, sir. Okay. Rohani bete, tumne bheja hai kya solution uske? Sir, bheja nahi hai. Kyun nahi bheje? Sir, main abhi bhej deti hu. 2 minute, sir. Ye cheez thoda sa proactive raha karo bete, aise nahi. Theek hai na? Yes, sir. Haan, dekho, maine pehle din agar yaad hoga, maine bataya tha ki ek platform sab. है ना, तो प्लेटफॉर्म से तुमको ट्रेन पकड़ना, लेकिन प्लेटफॉर्म में बैठ के ट्रेन नहीं पकड़ में आएगा, है या नहीं? उसमें थोड़ा सा अपने तरफ से भी प्रोएक्टिविटी चाहिए. हाँ, एक चीज मैं जरूर एग्री करूंगा, इट इज अ लिटिल अनफॉर्चुनेट टाइम्स दैट वी आर पासिंग थ्रू. बड़ा आसपास का माहौल थोड़ा सा नेगेटिव है, डरावना सा है, ये मैं जानता हूँ. ठीक है, बट देन यू नो वी मस्ट बी होपफुल, वी मस्ट बी ऑलवेज पॉजिटिव. And you know, when it comes to giving hard work, there should be no substitute. उसका तो कोई substitute होना ही नहीं चाहिए और ना ही होगा ये, ठीक है ना? और hard work का एक और principle होता है, वो होता है regularity और promptness, बिल्कुल promptly काम करना. तो वो एक hard work का निशानी होता है. हो सकता है तुम काम कर रहे होंगे but proactively नहीं, मतलब जब deadline है उसके 5 दिन बाद जो है बहुत अच्छे से hard work कर रहे हो. That may be hard work, उस वाला हार्डवर्क हमें, वो वाला हार्डवर्क हमें नहीं चाहिए.
ठीक है ना, हमें चाहिए प्रोएक्टिविटी वाला हार्डवर्क। तो इसलिए मैंने बोला कि बी अ लिटिल प्रोएक्टिव। देवादत्त इज आस्किंग कैन यू रिपीट व्हाट वाज द लॉग क्वेश्चन। नहीं, मैं उस क्वेश्चन को पहले डिस्कस कर लूंगा, ठीक है ना, उसके बाद ही आगे बढ़ूंगा, डोंट वरी। बट द पॉइंट इज दैट इन चीजों का थोड़ा सा ध्यान रखो, बी रेगुलर। अभी तक तो मैंने इनफैक्ट होमवर्क देना स्टार्ट भी नहीं किया, थोड़ा सा और एक आध टॉपिक होने दो, फिर मैं जो है थोड़ा सा और मतलब मे बी सम क्वेश्चन कलेक्शन वगैरह इस तरीके से कुछ दे दूंगा, सो दैट यू कैन सॉल्व देम, राइट। लेकिन फिर से बताऊंगा, बी प्रोएक्टिव, और ऐसे मुझे मौका मत देना कि मैं किसी को क्लास में माइक्रोफोन ऑन करने बोलूं और फिर वो आंसर दे कि मैंने नहीं किया या मैं अभी भेज देता हूँ, नॉट लाइक, ठीक है ना। थोड़ा अच्छे बच्चे बनो सब लोग, और देखो तुम लोग सब सिलेक्टेड बच्चे हैं, मतलब इन द सेंस कि यू हैव पास थ्रू अ ग्राइंडिंग ग्रुएलिंग टेस्ट, ऐसे नहीं कि उठा के तुमको डाल दिया, है ना। सो यू ऑल हैव बीन टेस्टेड, फाउंड मेरिटोरियस, एंड देन ओनली यू हैव बीन गिवन अ स्पेस और सीट इन दिस बैच या इन दिस क्लास, है ना। तो जस्टिफाई दैट एंड यू नो एंश्योर दैट दिस बिकम्स अ रियल प्लेटफॉर्म फॉर सक्सेस, दैट्स व्हाई व्हाट आई ऑलवेज एम्फसाइज, ठीक है। चलो तो लेट्स स्टार्ट, लेट्स स्टार्ट विद द डिस्कशन ऑन दैट फर्स्ट क्वेश्चन प्रॉब्ली, एंड दैट इज द सिलेंडर क्वेश्चन। मैं ना सिर्फ मेथड बता देता हूँ, बाकी अपने आप कर लेना, ठीक है ना। देखो पहला क्वेश्चन था शायद स्फीयर का था, मुझे याद नहीं कि हमने स्फीयर डिस्कस किया था या नहीं किया था, तो कोई बात नहीं, याद था स्फीयर डिस्कस हो गया, चलो ठीक है। यानी सिर्फ सिलेंडर है, तो सिलेंडर वाले में क्या है, स्फीयर नहीं हुआ, स्फीयर भी नहीं हुआ, स्फीयर नहीं किया डिस्कस, चलो ठीक है पहले स्फीयर में कर लेते हैं। देखो स्फीयर में गिवन था कि रेट ऑफ इंक्रीज ऑफ रेडियस गिवन, और तुमको बताना है रेट ऑफ इंक्रीज ऑफ सरफेस एरिया एंड रेट ऑफ इंक्रीज ऑफ वॉल्यूम, ठीक है ना। तो एक काम करता हूं, मैं लिखता हूं v इज इक्वल टू क्या होगा, अगर पहले वॉल्यूम कर ले या पहले सरफेस एरिया, तो सरफेस एरिया क्या होता है, ये s, सरफेस एरिया को s से रिप्रेजेंट कर रहा हूं, तो s क्या होता है 4 पाई r स्क्वायर। तो मान लो अगर रेडियस में अगर इंक्रीज कर देता हूं तो सरफेस एरिया थोड़ा बढ़ेगा, है ना। तो सरफेस एरिया बढ़ के मान लो हो गया एस प्लस डेल्टा एस, मतलब ओरिजिनल सरफेस तो होगा ही होगा प्लस कुछ इंक्रीज क्या हो, इज इक्वल टू 4 प्लस 4 पाई आर प्लस डेल्टा, डेल्टा आर मींस इंक्रीज इन रेडियस का स्क्वायर, तो हो जाएगा 4 पाई आर स्क्वायर इंटू 1 प्लस डेल्टा आर बाय आर का होल स्क्वायर, तो ये हो जाएगा 4 पाई आर स्क्वायर इंटू 1, तो ऐसे ही हो गया एस प्लस एक आर, अगर एक मिनट मैं इसको थोड़ा अच्छे से लिखता हूँ, दिस इज 4 पाई आर स्क्वायर रहने दो इनटू, अब मैं बाइनोम में लगाऊंगा 1 प्लस एक्स टू द पावर एन, है ना। तो अब मैं इस पे अगर बाइनोम में लगाता हूँ लेट्स से, तो क्या होगा 1 प्लस 2 डेल्टा आर बाय आर, बिल्कुल 2 डेल्टा आर बाय आर। मैं इसको अगर ब्रेकअप करता हूँ तो ये हो जाएगा 4 पाई आर स्क्वायर प्लस 8 पाई आर डेल्टा आर बाय आर, तो इसको 4 पाई आर स्क्वायर, यानी इससे मुझे डेल्टा एस मिल गया इक्वल टू 8 पाई आर डेल्टा। अब देखो लेट अस से ये जो चेंज है रेडियस का, इससे कुछ बहुत छोटा सा टाइम इंटरवल में होता है, लेट्स से डेल्टा टी, तो ये जो रेट ऑफ इंक्रीज ऑफ रेडियस होता है वो क्या होता है, डेल्टा आर बाय डेल्टा टी, मतलब इंक्रीज इन रेडियस अपॉन टाइम, टाइम इंटरवल, यही होता है ना रेडियस का रेट ऑफ इंक्रीज। तो मैं एक काम करता हूं, दोनों तरफ डेल्टा टी से डिवाइड, ये हो गया डेल्टा आर बाय डेल्टा टी, ये हो गया डेल्टा एस बाय डेल्टा टी, तो ये हो गया रेट ऑफ चेंज ऑफ सरफेस एरिया, तो क्या होगा 8 पाई आर डेल्टा आर बाय डेल्टा टी। जहां तक मुझे याद आ रहा है, शायद मैंने रेडियस 10 या 20 दिया होगा, अब तो मुझे याद नहीं आ रहा, बट व्हाटएवर इट इज, हां जो भी था, मतलब इट डजंट मैटर एक्चुअली, द मेन इशू इज अबाउट द मेथडोलॉजी। तो मेथडोलॉजी हो गया कि उस समय का जो रेडियस होगा वो यहाँ पुट करना है, और रेट ऑफ चेंज ऑफ रेडियस भी मैंने दिया था, तो ये भी दिया हुआ है, ये भी दिया हुआ है, 8 पाई तो मालूम ही है, ये हो गया आंसर टू द क्वेश्चन। कई ने भेजे थे, अब इतना तो मुझे याद नहीं है क्योंकि बहुत लोगों ने भेजे भी थे, तो करेक्ट आंसर भेजे थे, तो देयरफॉर मैं इसको और आगे नहीं बढ़ा रहा हूँ, आई होप यू आर गेटिंग व्हाट आई एम ट्राइंग टू से, ठीक है। अच्छा ये हो गया सरफेस एरिया,
आई होप नाउ यू मस्ट हैव गॉट हाउ टू डू द वॉल्यूम पार्ट है ना, तो मैं भी कर ही देता हूँ फिर फटाफट. V is equal to 4 by 3 pi r cube. So V plus delta V हो जाएगा equal to 4 by 3 pi r plus delta r का whole cube. Again ये हो जाएगा 4 by 3 pi r cube into 1 plus delta r by r का whole cube, which will be equal to 4 by 3 pi r cube into 1 plus 3 times delta r by r. So which is equal to 4 by 3 pi r cube into 1 तक के V आ गया plus 3, 3 cancel, so 4 pi r square delta. ठीक है ना, तो v तो cancel हो गया, तो therefore delta v r, so that means delta v by delta t अब क्या हो गया 4 pi r square delta r by delta t. सर हम इन दोनों को क्वेश्चंस को ऐसे भी सॉल्व कर सकते हैं कि एक सेकंड के बाद जितनी वॉल्यूम होगी इनिशियल वॉल्यूम से माइनस कर देंगे. ओके सुनो एक चीज सुनो, हां मैं समझ गया. देखो एक्चुअली होता क्या है कि अगर मान लो तुमसे पूछूंगा मैं एवरेज रेट ऑफ चेंज ऑफ वॉल्यूम आफ्टर 1 सेकंड, तब तो ठीक है. अदरवाइज पता है एक रिस्क क्या रह जाता है कि कई बार ना उस सेकंड के अंदर भी रेट ऑफ जो चेंज होता है ना वो वेरी कर जाता है, तो वो एक प्रॉब्लम आ जाता है कोई. तो इसलिए हमें ना उस समय का चाहिए जिस समय का पूछा जा. अब मान लो अगर रेट ऑफ रेडियस का इंक्रीज अगर बहुत जल्दी हो रहा है से, तो एक सेकंड बाद पता चला रेडियस बहुत ज्यादा बढ़ गया, तो वो बड़ा वाला रेडियस जो है ना तुमको आंसर को इंपैक्ट करने लगा, और आंसर जो है उसको इंपैक्ट करने लगा. तो देयरफॉर कोई भी टाइम इंटरवल ले लो 1 सेकंड या कुछ ऐसे, तो उसमें एक रिस्क फैक्टर रहता है कि अगर रेट ऑफ इंक्रीज ऑफ रेडियस बहुत जल्दी है और उस एक सेकंड के अंदर रेडियस बहुत जल्दी बढ़ जाता है से, तो इन दैट केस आंसर गलत होने का चांस है. बट हाँ अगर रेडियस बहुत धीरे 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 इंक्रीज कर रहा है तब तो एक सेकंड का भी के इंटरवल में चेंज वगैरह हिसाब कर लो तो भी चले. इसलिए मैं उस अप्रोच को ना भी नहीं कर रहा हूँ, मैं हाँ भी नहीं कर रहा हूँ. मैं कह रहा हूँ कि इट विल डिपेंड ऑन वेदर द रेट ऑफ इंक्रीज इज वेरी फास्ट और वेरी स्लो. अगर वेरी स्लो है तो आंसर आ जाए, वेरी फास्ट होगा तो थोड़ा सा आंसर में वेरिएशन आ. इसलिए मैं उस पर जा ही नहीं रहा हूँ कि मैं 1 सेकंड बाद निकालू या 5 सेकंड बाद निकालू. मैं कह रहा हूँ इसी वक्त एक छोटा सा इंटरवल चले, डेल्टा टी है क्या, दिस डेल्टा टी, this delta t is essentially a very small interval. This delta t is a very small interval. बस ये चीज़. अब आ जाओ सिलेंडर वाले क्वेश्चन है ना. सिलेंडर वाले में याद होगा मैंने बताया था कि सिर्फ रेडियस इंक्रीज करता है, हाइट इंक्रीज नहीं करता. हाइट गिवन था बट इंक्रीज नहीं करता. और सॉलिड सिलेंडर है तो उसका जो एरिया होगा वो होगा 2 पाई आर स्क्वायर प्लस 2 पाई आर एच. और एरिया बढ़ के ए प्लस डेल्टा ए हो जाएगा इक्वल टू, जस्ट अ सेकंड, मुझे ना लगता है मोबाइल डेटा पे चला वाईफाई में. हाँ तो ए प्लस डेल्टा क्या हो जाएगा, अगेन वही चीज 2 पाई आर प्लस डेल्टा आर का होल स्क्वायर, और इसका तो हो जाएगा 2 पाई आर प्लस डेल्टा आर टू एच. तो मैं इसको आराम से लिख सकता हूँ एस 2 पाई आर स्क्वायर 1 प्लस डेल्टा आर बाय आर का होल स्क्वायर प्लस 2 पाई आर इंटू 1 प्लस डेल्टा आर बाय आर. As you know, which can be written as 2 pi r square into 1 plus 2 times delta r by r plus 2 pi r into, ये तो वही होगा 1 plus delta r by r into h. अब इसमें तो देखो 2 pi r square है ना, वही चीज plus 2 pi r h, वो चीज तो आएगा ही. तो delta a क्या बचा है ना, तो delta हो गया a हो गया 2 pi r 4 पाई आर डेल्टा प्लस 2 पाई एच डेल्टा. या सो लुक एट केयरफुली,
डेल्टा ए क्या आ गया, यानी चेंज इन एरिया क्या आ गया, 4 पाई आर डेल्टा प्लस 2 पाई एच डेल्टा, बस आई थिंक नाउ यू कैन डू इट। सो देयरफॉर डेल्टा ए बाय डेल्टा टी क्या होगा, 4 पाई आर डेल्टा आर बाय डेल्टा टी प्लस 2 पाई एच डेल्टा आर बाय, तो बस आई थिंक नाउ इट्स ओके, है ना, देख लो अच्छे से। तो देखो रेडियस हाइट वगैरह सब दिया हुआ है, डेल्टा आर बाय डेल्टा टी भी दिया हुआ था, रेट ऑफ चेंज ऑफ रेडियस, नाउ वी आर डन, इज इट। तो इससे रेट ऑफ चेंज ऑफ सरफेस एरिया ऑफ द सिलेंडर भी आ जाएंगे आराम से, कोई ऐसे ज्यादा कठिन वाले क्वेश्चन, ठीक है ना। चलो, सो दैट वाज अबाउट योर सिलेंडर क्वेश्चन, नाउ लेट्स लुक एट द लॉग क्वेश्चन। इसमें कोई किसी को पूछना तो नहीं है बेटे? नो सर। चलो ठीक, नाउ लॉग क्वेश्चन, लॉग क्वेश्चन अगर याद करके देखो, मैंने बताया था कि लॉग इज स्लाइट स्लाइट अमाउंट ऑफ विजुअलाइजेशन, यानी तुमको उसको विजुअलाइज भी करना, जैसे एक एक दो नंबर्स मैं दे रहा हूं उससे तुमको आइडिया लग जाएगा। सपोज मैं लिखता हूं लॉग 8 बेस 2, ये होता है 3। ये देखो क्वेश्चन जो मैंने पूछा था वो ये था कि कब लॉग पॉजिटिव होता है ना, लॉग ए बेस बी पॉजिटिव होता है, कब नेगेटिव होता है, कब जीरो, तो ये तीन वैल्यूज के लिए मैंने पूछा, तो उसी का एनालिसिस चल रहा है, तो मैं कुछ सैंपल एग्जांपल्स दे, ठीक है। फिर देखो लॉग 1/8 बेस 1/2, ये भी देखो 3 होता है। फिर देखो लॉग 1/8 बेस 2, ये होगा -3, है ना, और log 8 base 1/2, ये भी होगा माइनस। आई थिंक दीज फोर एग्जाम्पल्स आर गुड एनफ फॉर अस टू अंडरस्टैंड कि वेयर डज द लॉग बिकम पॉजिटिव एंड वेयर डज द लॉग बिकम नेगेटिव। तो आई थिंक इससे एक चीज क्लियर हो गया कि अगर मान लो नंबर और बेस, ये ए होता है नंबर और बी होता है बेस, तो अगर मान लो नंबर और बेस, ठीक है ना, दोनों अगर ग्रेटर देन 1 होता तो देखो पॉजिटिव है, और अगर मान लो नंबर और बेस दोनों लेस देन 1 बट ऑब्वियसली ग्रेटर देन 0, क्योंकि यू नो लॉग तो नेगेटिव में जा नहीं सकता, फिर भी ठीक है, लो चेक कर लो फाइन। और अगर मान लो ए ग्रेटर देन 1 होता है बट बी लेस देन 1, ऑब्वियसली लेस देन 1 मतलब ग्रेटर देन 0 भी होगा, तो फिर भी लिख देना चाहिए। और अगर ए लेस देन 1 ग्रेटर देन 0 बट बी ग्रेटर देन 1, तो क्या आएगा, नेगेटिव। और अगर ए इज इक्वल टू 1 होता है ना, तो यानी इक्वल टू 0 है, दैट्स इट। तो ये तीन रेंजेस का हिसाब होता है, बस ए और बी का आपको देखना पड़ता है कि ए और बी 1 के किस साइड है, बस दैट इज द डिसाइडिंग फैक्टर। सो द एंटायर लॉग इज हिंजिंग ऑन दैट 1। इनफैक्ट देखा होगा ग्राफ में, उस दिन हमने ग्राफ बनाया था शायद, तो ग्राफ में भी देखा होगा कि वो जो 1 वाला पॉइंट था वो बड़ा क्रिटिकल था, है ना, कि वो चाहे लॉग बेस 10 ले लो, चाहे बेस हाफ ले लो, चाहे बेस ई ले लो, चाहे बेस 20 ले लो, कुछ भी ले लो, वो 1 वाले पॉइंट पे ही हमेशा कट करके जाता है, यानी 0 होता है। तो 1 के अराउंड ही सब कुछ चल, कि 1 से ज्यादा कम, उसी से डिसाइडिंग फैक्टर बनता है कि लॉग का वैल्यू पॉजिटिव होगा या नेगेटिव होगा या 0, ठीक है, दैट्स इट। हां, मुझे कुछ कुछ आंसर मिल रहा है अभी, आदित्य हैज जस्ट सेट एन आंसर दैट इफ ए एंड बी आर फ्रैक्शंस एंड सो ऑन, या आई थिंक दैट्स व्हाट वी आर आल्सो ट्राइंग टू इंडिकेट टू दिस। सो दिस इज द समरी ऑफ एक्सपीरियंस ऑफ लॉग, ठीक है। चलो, तो दैट वाज अबाउट योर लॉग, खास करके जहाँ पे रेंज वैल्यूज ये सब आता है, तो वहां पे ये जो मैंने चार एग्जाम्पल्स दिया ना, यही ट्रम्प कार्ड है। तो कल को अगर कुछ लॉग के बारे में सोचना होगा, पॉजिटिव नेगेटिव अगर इस तरीके का कुछ, तो वो जो मैंने तरीका समझाया यहाँ पे, यही जो है तुम्हारे लिए ट्रम्प कार्ड, ठीक है ना।
चलो सो दैट्स द एंड ऑफ टू टॉपिक्स लॉग एज वेल एज बाइनोमियल थ्योरम है ना. नाउ लेट्स मूव ऑन टू अ बिट ऑफ ट्रिगोनोमेट्री. ट्रिगोनोमेट्री में हमें ज्यादा कुछ जानने की जरूरत नहीं है, वी विल जस्ट नो अ लिटिल बिट ऑफ इट एंड दैट इज let me ask somebody. Okay, Shaurya Chaudhary, can I have you on air, bitte? Can you put on your microphone, Shaurya? Yes, sir. Okay, what do you mean by trigonometry? Trigonometry kis cheez ka subject? Sir, triangles or angles ka? Triangles ki side or angles ka? Chalo, great. Actually, let me also, abhi microphone off mat karo. Because be active, I mean, I have some more communication to do with you. एक्चुअली देखो इसको अगर मैं ब्रेकअप करता हूँ तो इसमें तीन पार्ट आता है, ट्राई एक कोनोस और एक है रेट्रोस. ये तीन शब्दों का एक वो है, ठीक है ना, तीन शब्दों का जो है खिचड़ी है. सो दैट व्हाट गिव्स अस ट्रिगोनोमेट्री. ट्राई मीन्स थ्री, कोनोस मीन्स साइड्स एंड मेट्रो मीन्स मेजर. यानी एक ऐसे साइड, ऐसे एक ट्राइंगल जिसके साइड के मेजर्स हम लोग करते हैं, तो उस ब्रांच ऑफ साइंस को हम लोग बोलेंगे एज ट्रिगोनोमेट्री. नाउ दैट्स द फर्स्ट थिंग, बट दैट्स नॉट द एंड, बिकॉज़ द ट्राइंगल यू नो फैक्ट इंप्लाइज दैट द एंगल्स कैन नॉट बी मोर देन 180 डिग्री. नाउ इन ट्रिगोनोमेट्री वी ऑल्सो इंसिस्ट ऑन अ राइट एंगल ट्राइंगल. दिस इज व्हाट वी जनरली इंसिस्ट. दैट मींस वी डोंट इवन हैव एंगल मोर देन 90 डिग्री. So let's say if I restrict my trigonometry definition, I will repeat. Let's say if I restrict my trigonometry definition to just a triangle, then how do I define, let's say, cos 840 degrees? I just simply cannot. So therefore, if I restrict my trigonometry based study to a triangle or a right angle triangle, then I'm getting too restricted, because then I cannot expect angles like 840 or something like that. I have to then restrict myself to angles from 0 to maximum 90 degree. Because one of them is already 90 degree. So if you, let's say, start increasing this angle from 0 degree, it will become 10, 20, 30, 40, and then up to 90. Because the moment it completes 90 degree, you know, and exceeds that, so it will go to the other side, then the triangle will not be completed. So that's the restriction. Okay, Priyanka has also given a definition. I mean, chalo, so like coming back to you, Swarya. So how do I define cos 840 degree? Any idea? Sorry. No, sir. So we define 840 degree in a graph, like that. Not restricting to triangle, but seeing at the four quadrants. Okay, chalo, good attempt, good attempt. Okay, let's have somebody more else also. Hardik, can I have you on air today? Hardik. Yes, sir. Yeah. So how can I possibly define cos 840 degree? Or for that matter, take any angle. I mean, like 750 degree, any angle. Hold. Any idea? Sir, on a graph like 450 can be defined in terms of 90. Like that. In terms of? 90, sir. 450 in terms of 90, like that. Chalo, take it. That's a good proposition. I already have seen one hand raised being done by Arnav. Yeah, Arnav, would you like to attempt? Sir, we can show it as 90 plus theta or 90 minus theta. After every 2 pi radian, the angles become same. So we can simply subtract 720 from it. We will get 120. And I got your point. I got your point. But let's say I change my question. Now what do you do? Because when you are saying, I hope others are getting what... Arnav is saying. What Arnav is saying is that for every 360 degree, it gets repeated. So they will just go on cancelling 360, 360, 360 till what you remain or what the angle remains is less than 360. So I'm giving an example of 120 degree. So if the angle is restricted to one of the angles being 90 degree and other is the angle that we are concerned, so 120 may be problem. Aayega. And a 120 ka kaise define karo? Yeah, Arnav. Pi minus. So we can use cos 90 plus theta, which would be sine. Yes. Yeah, it almost seems कि शायद तुमने कुछ rules पढ़ा हुआ है already. इसलिए तुम सीधे answer पे जाना चाह रहे हो कि इसका formula क्या है.
बट मैं फॉर्मूला नहीं, मैं फॉर्मुलेशन पे सवाल उठा कि मैं cos 120 को डिफाइन कैसे करूं, क्योंकि देखो हमने cos कैसे डिफाइन, अगर ये थीटा है तो हम इसको हाइपोटेन्यूज बोलते हैं, इसको परपेंडिकुलर बोलते हैं, इसको बेस बोलते हैं, तो हमने डिफाइन कर रखा है cos थीटा as base by hypotenuse. लेकिन अगर वो 120 डिग्री एंगल बनाता हूं मैं, तब तो राइट एंगल ट्राइंगल ही नहीं होगा, तो उसमें हाइपोटेन्यूज कहां से लाऊंगा? दैट्स द क्वेश्चन मार्क. सर होगा, ट्राइंगल बनेगा, पर वो एक्सटेंड होगा पीछे डायरेक्शन में. एक्सटेंड होगा पीछे डायरेक्शन. ओके चलो ठीक है, अभी तक तो मैं दो तीन जने से स्पेसिफिकली पूछ रहा था. नाउ आई थ्रो इट टू एवरीबॉडी, एनीबॉडी वुड लाइक टू अटेम्प्ट? एनीबॉडी एल्स? सर ट्रिग्नोमेट्री इज नॉट नेसेसरी इन अ राइट एंगल ट्राइंगल. नाउ अनुभव इज सिंपली यू नो शिफ्टेड द डेफिनेशन ऑफ ट्रिग्नोमेट्री, एंड दैट इज ट्रिग्नोमेट्री इज नॉट रेस्ट्रिक्टेड टू अ ट्राइंगल. देन व्हाट हैज टू बी डन देन अनुभव? डिफाइन कैसे करें? इन द मीनवाइल चैट बॉक्स में भी कुछ आंसर आ रहे हैं. रोहन हैज गिवन की बाय ऑब्जर्विंग दी स्लोप ऑफ कॉस थीटा ग्राफ. Arnav has said ki we can make the angle on a graph. Devadatta says ki 120 is supplementary to 60 degree which you can have on a triangle. Ha theek hai, some good attempts hai. Ha bete, Nikunj jaldi batao. Sir we can write it as 90 plus theta. So it seems that you have already learned the formula. So you are trying to somehow dodge the question to the formula. Chalo koi baat. Let me one thing you know make it very clear. I think sir shayad Anubhav ya koi ek jane bol rahe the, I don't know Das was that Anubhav Das, yeah Anubhav Das thoda casually remark kar rahe the but he was actually right. That is shayad Anubhav ne remark kiya the, mujhe yaad nahi aa raha sir ho gaya, is that trigonometry ka jo earlier ya original definition tha, that was with respect to a right angle triangle. The definition has changed. It is no more restricted to a right angle triangle. So trigonometry has been freshly defined now. Okay? Kis basis pe define kiya gaya is what I am going to now discuss. And that is, trigonometry is based on this line called R. Kai baar isko radius vector bhi bolte. Okay? Ye ek rotating line. इसका लेंथ फिक्स्ड है और रोटेशन इस ओरिजिन के अबाउट हो रहा है वो भी फिक्स है. यानी इट्स अ रोटेटिंग लाइन लाइक इट विल गो ऑन रोटेटिंग. नाउ यू माइट सी इट विल गो ऑन रोटेटिंग मींस इट्स नॉट दैट इट विल कंटिन्यूअसली गो ऑन रोटेटिंग, इट इज जस्ट दैट इट कैन रोटेट एंड ऑक्यूपाई दैट स्पेस और दैट ओरिएंटेशन और दैट एंगल दैट यू वांट. सो वी वांट समथिंग लाइक लेट्स से 30 डिग्री, सो इट विल जस्ट रोटेट बाय 30 डिग्री एंड स्टॉप. इफ यू वांट लेट्स से If you want, let's say, 90 degree, it will rotate here and then stop. If you want to, let's say, a 120 degree, it will rotate to 120 degree and then stop, and so on. So whatever angle you want, it is going to rotate by that angle and then stop. Right? That's the first. In the process, it can have various orientations. For example, let's say if I give you an angle of 390, then it will go like this. 360. And then 30 degree. And similarly, other orientations. Got it? Now, what does it mean? It means that let's say if a line has rotated by 30 degree and another line has rotated by 390 degree, actually at the end, you will not realize which one has rotated by 30 degree and which one by 390. Why? Because you are only seeing the, let's say, final output. So therefore, somebody was saying, I don't remember the name, ki 360 hatate jao. That's actually true. Why? Because जरा सोचो, suppose तुमने बीच में नहीं देखा है लाइन को, तो लाइन यहां से 30 डिग्री होके गया और रुक गया और तुमने suppose final देखा, चलो अच्छी बात, और एक और लाइन यू रोटेट करके you know, यहां से एक्स्ट्रा 30 डिग्री किया. अब तुमने अगर बीच में नहीं देखा है तो तुमको थोड़ी पता चलेगा इसने कितने बार रोटेट करके 30 डिग्री वाला लाइन ऑक्यूपाई किया या 30 डिग्री वाला ओरिएंटेशन ऑक्यूपाई किया. है या नहीं? तो therefore in trigonometry there is not much difference between 30 degree and 390 degree. There is not much of a difference. क्यों? वो पता ही नहीं चलेगा.
हाँ तुम अगर बीच में घूमते हुए देखोगे तब तो तुम देखोगे कि एक तो बस यहाँ से यहाँ पे जाके रुक गया और दूसरे ने यूं करके रुका, तो देखो तुमको पता चल जाए। पर अगर तुम बीच में नहीं देखते हो, तुम सिर्फ फाइनल देखते हो, तो यू वोंट बी एबल टू डिफरेंशिएट बिटवीन 30 डिग्री एंड 390 डिग्री। सो दैट्स वन एस्पेक्ट। चलो डजंट मैटर। सो देयरफॉर व्हाट आई एम ट्राइंग टू से इज दैट दिस इज द एंगल थीटा। और अब वो जो कॉस का डेफिनेशन था बेस्ड बाय हाइपोटेन्यूज एंड ऑल, दे हैव ऑल बीन चेंज्ड। अब क्या है कि अगर लाइन किसी एंगल पे होगा थीटा, अब वो थीटा ऐसे भी हो सकता है कि यहां से स्टार्ट करके ऐसे, वो भी हो सकता है, तुम्हें कोई दिक्कत, पांच छह बार भी हो सकता है, दैट्स अप टू यू। बट व्हाटएवर इट इज, दिस लाइन ऑफ लेंथ आर इज गोइंग टू हैव सम काइंड ऑफ अ एक्स कोऑर्डिनेट, वाई कोऑर्डिनेट ऑफ द टिप ऑफ द लाइन। कोई बेस हाइपोटेन्यूज वगैरह कुछ भी नहीं, इट्स द एक्स कोऑर्डिनेट एंड वाई कोऑर्डिनेट ऑफ द टिप ऑफ द लाइन। इसके बेसिस पे सारा ट्रिग्नोमेट्री अब डिफाइन किया। क्या डिफाइन किया गया? cos theta is equal to x coordinate upon length of the line. Similarly, sin theta has been defined as y coordinate upon length of the line. Similarly, tan theta has been defined by y coordinate upon x coordinate. That's it. अब वो जो base, hypotenuse, perpendicular वगैरह वो terminology अब खत्म हो चुका है। अब इसका कोई वो नहीं है, अस्तित्व नहीं है, ठीक है? That's the first. इसका मतलब क्या हो गया कि अगर मैं फर्स्ट क्वाड्रेंट में देखता हूं तो x, y, r सब पॉजिटिव है, तो देखो sin, cos, tan, sec, cosec, cot सब कुछ पॉजिटिव हो। But the moment you let's go to this side, अब मान लो ये वाला एंगल हो गया, तो this is the second quadrant. इसमें क्या होगा? ना x तो नेगेटिव हो गया, y पॉजिटिव हो गया, यानी cos theta हो गया नेगेटिव है ना, और sin theta होगा पॉजिटिव, पर tan theta y by x है तो एक नेगेटिव एक पॉजिटिव, है वो नेगेटिव, यानी यहाँ पे तो ऑल पॉजिटिव हो, यहाँ पे क्या होगा? cos theta नेगेटिव है, tan theta भी नेगेटिव, तो यहाँ पे सिर्फ sin theta पॉजिटिव। ऑब्वियसली फिर sin theta का जो ऑपोजिट होता है दैट इज cosec theta, वो भी पॉजिटिव होगा। तो जनरली हम लोग sin cos tan के बारे में बोलते हैं, और जो दूसरा वाले है जो वन अपॉन वाले है वो अपने आप खुद ही सोच लेना, तो ऑल पॉजिटिव, sin theta पॉजिटिव। यहाँ पे अगर आ जाओ, यहाँ पे x और y दोनों नेगेटिव है, तो tan theta पॉजिटिव होगा, ये दोनों नेगेटिव, यानी यहाँ पे tan theta पॉजिटिव हो गया तीन में से, tan theta पॉजिटिव होगा obviously cot theta पॉजिटिव। और यहाँ पे क्या होगा? यहाँ पे देखो x नेगेटिव, x पॉजिटिव है, y नेगेटिव, तो therefore यहाँ पे cos theta पॉजिटिव होगा, and so on। यानी दो तीन चीजें हो गया। नंबर वन, trigonometry is no more restricted to a triangle. नंबर टू इज, ट्राइंगल के हिसाब से अगर चलो तो साइड्स तो नेगेटिव होता नहीं, तो वो साइन थीटा, कॉस थीटा, टैन थीटा, सेक, कोसेक कोई भी चीज जो है ना नेगेटिव नहीं था टिल क्लास 10, लेकिन अब नेगेटिव भी हो सकता है। क्यों? क्योंकि अब सब कुछ कोऑर्डिनेट्स के बेसिस पे डिफाइन किया है, और क्या ना, लाइन ऑफ द लेंथ, तो लाइन का लेंथ तो हमेशा पॉजिटिव होगा, कोऑर्डिनेट तो प्लस माइनस कोई भी कॉम्बिनेशन हो सकता है। एंड देयरफॉर यू विल सी दैट द ट्रिगोनोमेट्रिक रेशियोज कैन बी पॉजिटिव नेगेटिव, ठीक है? ये चीज ओरिजिनल जो ग्रीक टाइम पे ट्रिगोनोमेट्री इंट्रोड्यूस किया गया था उसमें ये प्रोविजन नहीं था। इनफैक्ट उसमें तो 90 डिग्री के ऊपर क्रॉस करने का ही प्रोविजन नहीं था, लेकिन अब है। क्यों? क्योंकि मॉडर्न ट्रिगोनोमेट्री का डेफिनेशन ट्राइंगल नहीं, रोटेटिंग लाइन के बेसिस पे दिया गया। सो द बेसिस ऑफ ट्रिगोनोमेट्री नाउ इज, बेसिस इज अ रोटेटिंग लाइन, ठीक है? चलो, उसके लिए कुछ रूल्स है। अब देखो मैथ्स में तो ये सारे रूल्स अच्छे से डिटेल में पढ़ोगे, है ना, तो देयरफॉर यू नो यू विल बी नोइंग अबाउट देम। तो फिर भी मैं कुछ कुछ रूल्स बताता जा रहा हूँ, कुछ 90 डिग्री का रूल्स बता देता हूँ पहले। 90 डिग्री माइनस वाले रूल्स तो खैर तुम लोग को मालूम, 90 डिग्री प्लस वाले रूल्स हो सकता है सबको नहीं मालूम है, तो मेरा ड्यूटी तो सबको ही बताना है। तो एक होता है साइन 90 माइनस थीटा इज इक्वल टू कॉस थीटा, कॉस 90 माइनस थीटा इज इक्वल टू साइन थीटा, और टेन 90 माइनस थीटा इज इक्वल टू कॉट थीटा। तो ये हो गया तुम्हारा जो है बेसिक रूल्स, ठीक है? ये तुम लोगों ने 10th तक पढ़ रखा, 10th में जो नहीं पढ़े होंगे शायद, हो सकता है पढ़ भी रखे होंगे, तो डिपेंड करता है,
लेकिन 10th के सीबीएसई में रूल्स नहीं थे जो अब मैं बताने वाला हूँ, वो है प्लस वन। तो अगर साइन 90 प्लस थीटा करते हो तो इंटरेस्टिंगली ये कॉस थीटा पॉजिटिव है, लेकिन कॉस 90 प्लस थीटा करते हो ये माइनस साइन थीटा, और टेन 90 प्लस थीटा करते हो ये माइनस कॉट थीटा। ये हो गया 90 वाले रूल्स। ऐसे ही 180 वाले रूल भी, ठीक है, तो अगर चाहो तो इसको नोट करते जाओ, आई डोंट माइंड। रूल तो थीटा के लिए कुछ भी हो जाए, बट जनरली हम लोग यूज तो इस तरह से करेंगे कि थीटा इज बिटवीन 0 एंड 90, बट देन ऐसे कोई रेस्ट्रिक्शन नहीं है। तुम बोलोगे नहीं मेरा तो थीटा का वैल्यू खुद ही 240 डिग्री है, तो भी रूल्स वैलिड। ये रूल सारे यूनिवर्सल है, थीटा पे कोई रेस्ट्रिक्शन नहीं है, बट हाँ ये जरूर है कि अगर तुम सिंप्लीफाइड तरीके से अप्लाई करना चाहते हो, इन दैट केस ऑब्वियसली तुम ऐसे एक थीटा चूज करोगे जो कि बिटवीन 0 एंड 90 डिग्री होगा। दैट्स व्हाट यू वुड डू प्रैक्टिकली, लेकिन मैथमेटिक्स के तरफ से कोई रेस्ट्रिक्शन नहीं है। इवन थीटा हो सकता है कि खुद बहुत बड़ा है, कोई दिक्कत, हो सकता है कि थीटा इज सपोज 7230 डिग्री, क्वाइट पॉसिबल, तो भी रूल चेंज नहीं होगा, रूल यही रहेगा कि साइन 90 प्लस 7230 डिग्री इज इक्वल टू कॉस ऑफ 7230। ये चीज अब तुमको हेडेक एक और हो जाएगा, इज दैट अब हम कॉस 7230 डिग्री कैसे करें, तो वो तो चलो एक अलग गेम हो गया, या अलग खेल हो गया, या अलग यू नो मैथमेटिक्स हो गया, बट द पॉइंट इज दैट इट इज वैलिड फॉर एनी थीटा। बट यस, प्रैक्टिकली व्हेन यू विल यूज, ऑब्वियसली यू विल चूज अ थीटा बिटवीन 0 एंड 90 डिग्री फॉर योर कन्वीनियंस, नथिंग दैट देयर इज अ रेस्ट्रिक्शन फ्रॉम मैथमेटिक्स साइड। ठीक है, चलो लेट्स प्रोसीड नाउ। ये मैंने 90 प्लस थीटा वाले रूल्स बता दिया, आई होप यू हैव नोटेड इट डाउन। अब मैं बताऊंगा 180 वाले, ठीक है ना। तो अब आ जाओ, साइन 180 माइनस थीटा इज इक्वल टू, अब यहां पे भी चेंज, इज इक्वल टू cos 180 minus theta is equal to minus cos theta, tan 180 minus theta is equal to minus tan theta. ये तीन रूल्स है, sin 180 minus theta is equal to sin theta, cos 180 minus theta is equal to minus cos theta, tan 180 minus theta is equal to minus tan. नेक्स्ट चलो, उसके बाद है प्लस वन। साइन 180 प्लस थीटा इज इक्वल टू माइनस साइन थीटा, कॉस 180 प्लस थीटा इज माइनस कॉस थीटा, लेकिन टेन 180 प्लस थीटा इज प्लस टेन। ये हो गया 180 प्लस थीटा वाले रूल्स। मैं थोड़ा सा बीच में पॉज कर रहा हूं कि इन केस अगर कोई नोट कर रहे हैं तो इन दैट केस फटाफट नोट कर सकते। तो 270 वाले में क्या होगा, काफी चेंजेस आते हैं। वाले में होगा साइन 270 माइनस थीटा is equal to minus cos theta, cos 270 minus theta is minus sin theta, or tan 270 minus theta is equal to cot theta plus cot theta. First of all, I will give you the complete set of rules, Amit. और उसके बाद देखें कैसे क्वेश्चन सॉल्व करें।
चलो अब हम चलते आगे वाले, दैट इज 270 प्लस थीटा वाला. तो साइन 270 प्लस थीटा इज माइनस कॉस थीटा, कॉस 270 प्लस थीटा इज प्लस साइन थीटा, एंड दिस विल आल्सो बी माइनस. लास्ट रूल, द लास्ट सेट ऑफ रूल है. एंड दिस इज 361. तो साइन 360 माइनस थीटा, कॉस 360 माइनस थीटा, टैन 360 माइनस थीटा. ठीक है, तो साइन 360 माइनस थीटा इज माइनस साइन थीटा, cos 360 minus theta is cos theta, tan 360 minus theta is minus tan. So therefore you might complain now, and that is आपने तो बिल्कुल flood of formula कर दी. 90 plus theta, 90 minus theta दो set, 180 plus theta, 180 minus theta दो set, चार हो गए. फिर 270 plus minus theta तीन set, मतलब छह हो गए. और you know एक 360 minus theta, ये तो अच्छा हुआ कि आपने 360 plus theta अभी तक बताया नहीं, उसका जरूरत नहीं पड़ता, because then we come back to our original one. तो चलो खैर मैं इस पे जाना नहीं चाह रहा. Point is that there are too many formulas now. और हर एक में कहीं प्लस, कहीं माइनस, कहीं साइन का साइन, कहीं कॉस का साइन, कुछ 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 है. तो इतने फॉर्मूला तो याद रखना ऑनेस्टली स्पीकिंग बहुत मुश्किल है. इवन बहुत सारे क्वेश्चंस प्रैक्टिस करने के बाद भी मिक्सअप होने लगे, एंड दैट्स वेरी नेचुरल. बट डोंट वरी, इसका ऐसे सोल्यूशन हम नहीं करेंगे. इतने सारे याद करने का कोई जरूरत नहीं है. हम लोग करेंगे क्या, जरा वो सब चीज़. हम लोगों को क्या दिया जाएगा क्वेश्चन में, कुछ भी दिया जा सकता है. तो व्हाट आई विल डू इज दैट, सो दैट दिस इज द शॉर्टर मेथड, एंड दैट इज आई विल ब्रेक अप द क्वेश्चन. जो भी क्वेश्चन दिया गया, जो भी क्वेश्चन दिया जा रहा है, आई विल ब्रेक इट अप इनटू आइदर साइन, कॉस, टैन, जो भी होगा इनमें से कुछ होगा. और एंगल को हम लिखेंगे सम मल्टीपल ऑफ 90 डिग्री प्लस माइनस थीटा. ये इसका तरीका, ठीक है. Now, this multiple of 90 degree plus or minus theta will actually set the quadrant that you are in. Right? Set the quadrant that you are in. Uske hisab se sin, cos or tan ka sin aaye. So that will give you either plus or minus. Pata nahi mujhe. Ab suno dhyan se. This is the important part. Ye multiple agar odd hoga, to hum pata kya karenge? यहाँ पे अगर साइन है तो राइट साइड में लिखेंगे कॉस, यहाँ पे अगर कॉस है तो राइट साइड में लिखेंगे साइन, यहाँ पे अगर टैन है तो राइट साइड में लिखेंगे कॉस. तो यानी फंक्शन बदलेगा. इसको फंक्शन बोलते हैं, साइन कॉस टैन, इनको हम लोग ट्रिगोनोमेट्रिक फंक्शन बोलते हैं. तो देन फंक्शन चेंजेस. नाउ द मोमेंट आई से चेंजेस, आई एम श्योर यू विल फाइंड इट इजी, आई मीन बिकॉज इट्स अ वेरी फिक्स्ड रूल. साइन का कॉस हो जाएगा, कॉस का साइन हो जाएगा, टैन का कॉट हो जाएगा. उसके सामने प्लस माइनस कैसे डिसाइड होगा, डिपेंडिंग ऑन द क्वाड्रेंट दैट यू आर. वो तो कौन सा मल्टीपल ऑफ 90 डिग्री प्लस माइनस थीटा से पता चल जाएगा, है ना. तो वो तो अपने आप एक दो क्वेश्चन करेंगे तो और अच्छे से आइडिया होगा, अभी फिलहाल में जनरल होगा. और अगर मान लो एम इवन तो क्या होगा, फंक्शन इज सेम. ये इसका रूल, ठीक है. अब इसको कैसे हैंडल करें, जैसे
सपोज मैं पूछता हूं साइन 480 डिग्री, साइन भी कॉस भी टैन भी, दोनों तीनों कर लो, कॉस 480 डिग्री और टैन 480। अब इसको क्या लिख सकते है ना, तो हम लिख सकते हैं यहाँ पे साइन 90 × 5 + 30 मैंने बोला ना मल्टीपल ऑफ 90 के फॉर्म में लिखना। वैसे तुम चाहो तो इसके अलावा भी लिख सकते, कैसे ना, तुम इसको ये भी लिख सकते इज इक्वल टू साइन 90 × 6 − 60 डिग्री, ये भी लिख सकते। देखो एक ही चीज 360 माइनस भी कर सकते हैं 480 में से। सर 480 में से 360 माइनस करके 120 कर लें। हाँ, वही बनेगा, पर मैं कह रहा हूँ कि वो भी करने की जरूरत नहीं, अगर थोड़ा बड़ा नंबर होगा तो उसमें 360 को डिवाइड करना ही करना जरूरत नहीं, विदाउट दैट भी हो जाए। अब देखो 90 × 5 है तो यानी पहली बात तो ये ऑड नंबर है, अगर ऑड नंबर है तो यानी साइन की जगह मेरे को कॉस, चलो क्योंकि 90 × 6 है इवन नंबर है तो मैं लिखूंगा साइन का साइन। अप्रोच देखिए, अच्छा 90 × 5 है तो 4 तक तो थोड़ा सा समझो इसको, 4 तक तो यही हो गया 1, 2, 3, 4, 5 का मतलब यहां पे आ गया और प्लस 30 यानी यहां पे, यानी इट इज इन द सेकंड क्वाड्रेंट। सेकंड क्वाड्रेंट में जो साइन फंक्शन होता है, जो ओरिजिनल फंक्शन की बात करो, ध्यान रखो ओरिजिनल फंक्शन देखना होता है ना कि ये वाला, ये तो कभी कभी बदल भी जाता है, देखो यहां बदल गया यहां नहीं बदला, उसको नहीं देखना हमें, ओरिजिनल को देख साइन। तो साइन जो है सेकेंड क्वाड्रेंट में कहते हैं पॉजिटिव, तो देयरफॉर यहाँ पे आएगा प्लस और थीटा यानी प्लस 30 डिग्री और कॉस 30 डिग्री कितना होता है √3/2 दैट इज वन ऑफ द वे टू लुक एट। अब इस तरीके से आते 90 × 6 तो 4 तक तो यही पे आ गया 5, 6 और −60 डिग्री यानी बैक टू सेकेंड क्वाड्रेंट आ गया है ना, तो हम क्या लिखेंगे प्लस, क्यों, क्योंकि ये 6 से मुझे पता चल रहा है कि सेकंड क्वाड्रेंट, वो जो तुम 360 माइनस करने के लिए कह रहे हो ना, है ना, मैं उसको थोड़ा और तरीके से बता रहा हूं, इज दैट तुम इसमें से 4 का मल्टीपल खत्म कर दो, तो 6 में से 4 का मल्टीपल खत्म कर दो, 4 चला गया तो 2 बचा, तो 2 का मतलब क्या हो गया, यहीं से स्टार्ट करो 1, 2, 90 × 1, 2 यानी यहां पे आ गया, लेकिन फिर −60 डिग्री भी है ना, −60 डिग्री भी है, एक −60 यहाँ पे, यानी फाइनली क्वाड्रेंट कौन सा आ गया, सेकंड क्वाड्रेंट, आइडिया लग गया ना, तो यार तो साइन हो गया 60 डिग्री और साइन 60 डिग्री क्या होगा √3/2 दैट्स इट। तो ये इसका सोचने का तरीका। अब आ जाए कॉस 480 डिग्री, तो कॉस 480 में भी यही कर सकते है ना, कॉस 90 × 5 + 30 डिग्री और नहीं तो cos 90 × 6 − 60 डिग्री, tan का खुद ही कर लेना, मैं cos का कर देता हूँ, फिर एक आधा और क्वेश्चन कर लेंगे, I think you will be fine। तो वही आ गया 90 × 5 है ना, तो 5 में से 4 के मल्टीपल्स हटा सकते हो, 4 में तो कंप्लीट सर्कल होता है, तो 90 × 5 बोलते यहाँ पे आ गया प्लस 30 डिग्री यानी क्या, सेकंड क्वाड्रेंट, cos सेकंड क्वाड्रेंट में नेगेटिव होता है यानी पहली बात तो माइनस है, और क्योंकि ये ऑड है, ये 5 ऑड है तो ये साइन हो जाए और क्या 30 डिग्री। यहाँ पे देखो ये इवन है, इवन है तो इवन का मतलब क्या होता है, कॉस का कॉस ही रहे, कॉस और थीटा क्या 60 डिग्री, कॉस 60 डिग्री, तो माइनस साइन 30 डिग्री होता है माइनस हाफ, माइनस कॉस 60 डिग्री भी होता है माइनस हाफ, ये द सेम आंसर। हाँ बेटा, सर जो आपने लिखा है cos 480 तो सर माइनस नहीं आएगा, माइनस cos सर सेकंड क्वाड्रेंट में तो cos नेगेटिव होता है ना, हाँ तभी तो cos की जगह नहीं है माइनस लिखा। देखो मैंने क्या बोला, प्लस माइनस अलग तरीके से सोच के निकालना है और बाद में साइन से निकलेगा cos से निकलेगा वो यहाँ का ऑड और इवन से डिसाइड, प्लस माइनस को इसके साथ मिक्स मत करो, ये जो माइनस लिखा है वो मैंने इसको नहीं, ये माइनस मैंने इसको देख के लिखा है, क्यों, क्योंकि ये चीज जो है सेकेंड क्वाड्रेंट में,
और सेकेंड क्वाड्रेंट में कॉस नेगेटिव होता है और हमसे कॉस पूछा जा रहा है, इसलिए देखो नेगेटिव होता है। पिछले बार भी ये सेकेंड क्वाड्रेंट था पर फंक्शन क्या पूछा गया जा रहा था, साइन फंक्शन, और सेकेंड क्वाड्रेंट में साइन फंक्शन पॉजिटिव होता है, इसलिए देखो पॉजिटिव है, ठीक है ना। तो एक्चुअली वो जो क्वाड्रेंट के हिसाब से देखोगे तो यहाँ पे सारे पॉजिटिव है, यहाँ पे साइन पॉजिटिव है, साइन पॉजिटिव मतलब कोसेक भी होगा ऑब्वियसली, फिर यहाँ पे टैन पॉजिटिव है, टैन पॉजिटिव मतलब ऑब्वियसली कॉट भी होगा, और यहाँ पे कॉस भी पॉजिटिव, कॉस ही पॉजिटिव है, कॉस मतलब सेक भी होगा। इसको याद रखने का तरीका भी है, जैसे ऑल साइन टैन कॉस, तो ए एस टी सी, अब अलग अलग तरीके से लोग वो करते हैं, जैसे एक एक्रोनिम है या याद रखने का तरीका कह सकते हो, नेमोनिम भी कह सकते हैं, दैट आफ्टर स्कूल टू कॉलेज, ये तो छोटे छोटे बना हुआ है, यू आर इंटरेस्टेड अभी। वैसे अगर तुम विजुअलाइजेशन पावरफुली करो तो आई थिंक इतना नेमोनिक्स वगैरह का जरूरत नहीं पड़ता, यू विल रिमेम्बर ऑटोमेटिकली, है ना। तो ऑल साइन टैन कॉस आफ्टर स्कूल टू कॉलेज, आफ्टर स्कूल टू कॉलेज, सिंपल, ठीक है ना। चलो, सो दैट वॉज योर अच्छा, मैं अब इसी के बेसिस पे एक आध क्वेश्चन पूछ लेता हूं, सो दैट यू हैव मोर प्रैक्टिस ऑफ इट, ठीक है ना। साइन 570 डिग्री, कॉस 570 डिग्री, टैन 570। चलो अब जल्दी जो है मैसेज करके लिख सकते। वैसे तो 480 डिग्री का आंसर कई ने दिया है, अर्णव ने अभी मैसेज करके भेजे हैं नाउ, तो लाइक आई वाज जस्ट ट्राइंग टू डेमोंस्ट्रेट इट, सो आई वाज नॉट एक्सपेक्टिंग आंसर्स, अब मैं एक्सपेक्ट करूंगा आंसर्स, सो मे बी आई कैन आस्क आल्सो एंड यू नो मे बी इन द मी वाइल यू कैन सॉल्व एंड गिव मी अ मैसेज एज वेल, इट्स अप टू यू। ठीक है, अनुभव, शिखर, हैव स्टार्टेड गिविंग आंसर्स, ए बी सी, come up, Rose has given, Mukund, Priyam, what is that, Aditi, Aditya, Arav, Kritika, Rose, Divit, Saurav, Palak, chal, good, Nikunj, Panya, they all given answers, minus half, minus root 3 by 2, 1 by root 3, etc. chal, okay, so 570 hai, hai na? तो मैं इसको लिख सकता हूं एज इक्वल टू साइन 90 इंटू 6 प्लस 30 डिग्री, और नहीं तो मैं लिख सकता हूं साइन 90 इंटू 7 माइनस 60 डिग्री, कुछ भी लिख सकता हूं। तो अगर इवन है तो साइन का साइन रहेगा, ऑड है तो कॉस होगा, ठीक है। अच्छा 90 इंटू 6 कहां पे जाएगा, 4 माइनस कर लो तो 2 ही बचा, तो टू के हिसाब से क्या होगा, सिक्स है तो 1 2 प्लस 30 यानी थर्ड क्वाड्रेंट में, तो थर्ड क्वाड्रेंट में साइन क्या होता है, नेगेटिव, थर्ड क्वाड्रेंट में साइन नेगेटिव, इवन था तो साइन का साइन रह गया, ऑड था तो साइन का कॉस, और क्या 30 डिग्री, तो 60 डिग्री,
That's it. Very minus half. बस इतना ही सिंपल. अब cos और tan को हम दो दो मेथड से नहीं करेंगे, आई थिंक एक मेथड से करना भी काफी है. तो ये हो जाएगा लेट्स से cos 90 into 6 plus 30 तो इवन है, तो cos का cos है क्योंकि ये थर्ड क्वाड्रेंट में आ रहा है, तो cos नेगेटिव 20 माइनस और 30 डिग्री इक्वल टू माइनस ऑफ दूसरे वाले मेथड भी कर सकते हो, बट देन आई लीव इट टू यू. तो आई थिंक जो आंसर्स आ रहे हैं दे आर ऑल कमिंग आउट टू बी करेक्ट. गुड. निकुंज तुमने साइन 579 कर दिया. चलो टाइपिंग चलो टैन 570 डिग्री अगेन एज आई सेड टैन 90 इनटू 6 प्लस 30 डिग्री तो इवन है, तो इवन का मतलब टैन का टैन रहेगा है ना. It will be tan 30 degree. अच्छा, क्योंकि ये थर्ड क्वाड्रेंट है और tan जो है पॉजिटिव होता है थर्ड क्वाड्रेंट के, तो प्लस tan 30 degree that is equal to 1 upon root. ये आंसर आ गया 1 minus 1 by root 3. सबसे पहले का माइनस हाफ, सेकेंड का माइनस रूट थ्री बाई टू और तीसरे का 1 by root 3. ठीक है, चलो. सो दैट वॉज द इजी पार्ट. आई मीन तो देयरफॉर बड़े एंगल्स के लिए वही तरीका अपनाना वो ज्यादा अच्छा है, एंड दैट इज ऑड इवन वाला. ठीक है ना, उससे आई थिंक इट विल बिकम प्रीटी इजी. और बस क्वाड्रेंट देख लो, उसमें पॉजिटिव नेगेटिव साइन डिसाइड हो जाएगा, और ऑड इवन से फंक्शन को सेम रखना है या अलग रखना है वो डिसाइड हो जाएगा, और एंगल तो है ही, एंगल के हिसाब से देन यू कैन इजीली फाइंड द ट्रिगोनोमेट्रिक फंक्शन वैल्यूज. चलो, सो दैट्स इट और दी कैलकुलेशन ऑफ वेरियस एंगल्स. इसके अलावा हमारे पास कुछ रूल्स है जो कि हमें पता होना चाहिए. एक तो समेशन फॉर्मूला का मतलब होता है कि मान लो दो एंगल्स दिया हुआ है ए और बी, ठीक है, और मुझे साइन ऑफ ए प्लस बी निकालना या कॉस ऑफ ए प्लस बी निकालना और समथिंग लाइक दैट. तो वो चीज उसके लिए हम लोग क्या करेंगे, साइन a plus b is equal to sin a cos b plus cos a sin b. ठीक है, और तो ऑब्वियसली फिर अगर मैं यहां पे माइनस भी करता हूं तो दैट केस यहां पे माइनस आ जाएगा. और एक और सेट ऑफ रूल याद रखना इज दैट sin ऑफ माइनस a is equal to minus sin a, लेकिन cos of minus a is equal to plus cos a, और tan of minus a is equal to plus tan. इतना ध्यान रख, तो हो गया sin a plus b, फिर आ जाओ cos a plus b. तो cos a plus b हो जाता है cos a cos b. तो tan से minus tan जो होगा ना, तो cos a plus b हो जाएगा cos a cos b minus sin a sin. ठीक है, और अगर tan a plus b चाहते हो that means इन दोनों को डिवाइड करके आता है tan a plus b is equal to tan a plus tan b by ये सारे प्लस वाले फॉर्मूले, बट प्लस वाले फॉर्मूले में ही माइनस वाला छुपा. कैसे, देखो अगर मान लो तुम साइन ए माइनस बी करोगे तो यानी ये काम करो ना, बी की जगह माइनस करो तो कॉस ऑफ माइनस बी तो कॉस बी होगा और साइन ऑफ माइनस बी होगा माइनस साइन बी. तो देयरफॉर अगर यहां पे माइनस करोगे तो यहां पे भी एक माइनस होगा. सिमिलरली अगर यहां पे माइनस करोगे तो ये प्लस हो जाएगा. सिमिलरली अगर यहां पे माइनस करोगे तो यहां पे माइनस हो जाएगा, यहां प्लस. तो अकॉर्डिंगली फॉर्मूला मॉडिफाई हो जाएगा और उसके लिए अलग से लिखने की जरूरत नहीं, उसी के अंदर प्लस माइनस का कॉम्बिनेशन कर दिया. यहाँ पे ऊपर नीचे इंपॉर्टेंट, जब ऊपर वाला प्लस है तो यहाँ पे ऊपर वाला प्लस, नीचे वाला माइनस तो माइनस. यहाँ पे देखो उल्टा है, ऊपर वाला प्लस है तो यहाँ पे माइनस है, और जब माइनस वाला तो यहाँ पे प्लस है. तो वो सीक्वेंस याद रखना, रैंडम नहीं है. अब यहाँ तो सेम ही है, प्लस माइनस प्लस माइनस माइनस प्लस, यहाँ पे भी थोड़ा सा अंतर है डिनोमिनेटर. ये छोटी छोटी चीज है,
इसके बाद इन्हीं को यूज करके हम डबल एंगल फॉर्मूला भी निकाल सकते हैं। तो नाउ वी टॉक अबाउट डबल एंगल फॉर्मूला। डबल एंगल फॉर्मूला क्या है? अपना साइन टू ए, कॉस टू ए, टेन टू ए, इनको हम लोग बोलते हैं एज डबल एंगल फॉर्मूला। तो साइन टू ए क्या होगा? साइन ए प्लस ए, यानी साइन ए कॉस ए प्लस कॉस ए साइन ए, यानी हम लिखेंगे साइन टू ए को एज टू साइन ए कॉस। फिर हम कॉस टू ए को लिखेंगे कई तरीके से। देखो कॉस टू ए क्या होगा? कॉस स्क्वायर ए माइनस साइन स्क्वायर ए, तो ये तो एक फॉर्मूला होगा। अब इस कॉस स्क्वायर ए को अगर मैं माइनस वन माइनस साइन स्क्वायर ए लिखता हूं तो ये हो जाएगा वन माइनस टू साइन स्क्वायर, और अगर जो साइन स्क्वायर को माइनस वन माइनस कॉस स्क्वायर लिखता हूं ये हो गया टू कॉस स्क्वायर ए माइनस वन। और फिर सिमिलरली टेन टू ए आ जाएगा। तो टेन टू ए के लिए क्या करेंगे? ना ए प्लस ए, तो दैट विल बी टेन टू ए, तो दोनों जगह ए पुट करेंगे तो टेन ए प्लस टेन ए बाय वन माइनस टेन ए टेन, यानी टू टेन ए बाय वन माइनस टेन स्क्वायर। ठीक है, चलो आज का होमवर्क, ये होमवर्क कोई भी किताब में एज ए फॉर्मूला दिया हुआ है पर मैं चाहता हूं कि वो फॉर्मूला नहीं दे, ठीक है, फॉर्मूला खुद डिराइव कर, ठीक है, एंड दैट इज साइन थ्री ए कॉस थ्री ए और टैन थ्री। ये कोई कठिन टास्क नहीं है, ये ऑब्वियस है। कैसे? साइन साइन थ्री के लिए क्या करेंगे? इसको लिखेंगे साइन ए प्लस टू ए, कॉस ए प्लस टू ए, टेन ए प्लस टू ए, और फिर एक्सपेंशन लिखो और साइन ए कॉस ए टू ए सब टेन टू ए सब कुछ मालूम ही है, तो यानी पुट करके थोड़ा बहुत एक्सपेंड करो तो देखना एक्सप्रेशन आता है। बट दैट्स योर होमवर्क, अभी सो लाइक यू हैव टू डू दिस एज होमवर्क। इन तीनों फॉर्मूला को किताबों में तो डायरेक्ट फॉर्मूला भी दे रखते हैं बट मैं चाहता हूँ कि इसको डिराइव खुद कर एंड देन सेंड मी अक्रॉस। छोटे छोटे बेबी स्टेप्स करते रहोगे होमवर्क के फॉर्म में तो देखना दिमाग भी थोड़ा एक्टिवेटेड रहेगा कि हाँ मैंने आज ये सीखा है और उसके बलबूते आज मैं खुद डिराइव कर। सो देखो देयर इज नो बेटर जॉय देन बीइंग एबल टू डिस्कवर समथिंग योरसेल्फ। हो सकता है कि यहाँ पे जो बैठे हैं जितने लोग उनमें से हो सकता है कुछ लोगों को ऑलरेडी फॉर्मूला पता हो, डिनाई नहीं कर, बट पता हो या पता ना हो ट्राई टू डिराइव साइन टू ए साइन थ्री ए कॉस थ्री एंड टेन थ्री विद द हेल्प ऑफ these formulae and these formulae, ठीक है ना, single और double वाले angle वाले formulae को use करके तुमको ये तीनों को derive, ठीक है, so derive the these formulae। Nothing of a very difficult task, I mean you can do it surely, I know, है ना। सर एक बार cos और sin theta by 2 का भी फॉर्मूला बता दो। नहीं नहीं नहीं, theta by 2 के अलग से फॉर्मूला नहीं है। पता है हम लोग क्या करते हैं? जैसे sin 2a is equal to 2 sin a cos a लिखा है ना, अब एक काम करो तुम a को a by 2 पुट कर दो तो क्या हो जाएगा? sin a will become 2 sin a by 2 cos a by 2, ये हो गया रिलेशन नंबर 1। फिर cos 2a की जगह हो जाएगा a, क्योंकि अब a को तुम रिप्लेस करो a by 2, यानी cos a is equal to cos square a by 2 minus sin square a by 2, या 1 minus 2 sin square a by 2, या 2 cos square a by 2 minus 1, तो ये तमाम रिलेशनशिप्स, ठीक है ना। और सिमिलरली tan a will be 2 tan a by 2 upon 1 minus tan square a by 2, this is how we relate and find out relationships with a by 2, ऐसे अलग से कुछ भी, ठीक है। चलो, so that was about your
होमवर्क एज फॉर स्टडी इज कंसर्न, तो आज के लिए हम लोग इतना ही करेंगे। आज हम लोगों ने ट्रिगोनोमेट्री का एक बेसिस बनाया और कल हम लोग ट्रिगोनोमेट्री के दो चार ग्राफ्स बनाएंगे और उसके बाद वी विल मूव ऑन टू द नेक्स्ट टूल एंड दैट इज ऑन कोऑर्डिनेट ज्योमेट्री, ठीक है ना। कोऑर्डिनेट ज्योमेट्री उसके बाद थोड़े बहुत एलजेब्रिक के बाद हम लोग कैलकुलस करके वाइंड अप करेंगे इस डिस्कशन को एंड देन वी विल मूव ऑन टू आवर जर्नी ऑफ फिजिक्स, ठीक है। चलो सो इट्स अ स्लाइटली डिलेड स्टार्ट, ऑलरेडी मुझे कुछ कुछ आंसर्स मिल रहा है। सौरभ ने आंसर दे दिया साइन 3a cos 3a का और मैं देख रहा हूँ थोड़े से गलती है बेटे, पूरा करेक्ट नहीं, ठीक है ना, थोड़ा सा गलती है तो एक बार चेक कर लेना, ठीक है, या तो हो सकता है टाइपिंग में मिस्टेक किया हो, आई डोंट फाइन, तो मैं रीड आउट नहीं कर रहा हूँ सो दैट अदर्स डोंट गेट अ हिंट। वैसे हिंट भी मिलेगा तो क्या हो जाएगा, कोई बात नहीं, वो डिराइव तो एनीवे करना ही है ना। चलो ठीक है, आज के लिए इतना ही, कल मिलते हैं एंड हैव अ ग्रेट डे, एंजॉय द डे, ठीक है, बाय बाय, हैव अ गुड डे, थैंक यू सर, थैंक यू, हैव अ गुड डे, थैंक यू सर, थैंक यू सर, थैंक यू, बाय, लॉट्स ऑफ बाय मैसेजेस, रोहानी, शिखर, प्रिया।